दोस्तों, जय श्री राम। और आज के नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो कल का मैंने ब्लॉग नहीं बनाया था, ठीक है, क्योंकि ना मेरी तबीयत खराब हो रखी है। तो फिर आज बना रहा हूँ क्योंकि मेरे को थोड़ा ठीक सा लग रहा है। आप भी प्रे करो कि मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ, ठीक है। तो फिर ना अभी हम जा रहे हैं दिल्ली। और ये मेरी मम्मी जी, मुझे पता है किस चीज़ के लिए जा रहे हैं दिल्ली। ठीक है दोस्तों, आज मेरी मम्मी के मुख से सुन लिया है। तो चलिए अभी दिल्ली चल लेते हैं और बीच में आपसे बात करेंगे। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हो, ये है मेरे पापा का ऑफिस, कर भवन, जैसा कि आपको दिख रहा है। और फिर यहाँ पे मेरे पापा जी आ चुके हैं। दोस्तों, तो ये फैक्ट्री बन रही है, ठीक है, देख लो। और साथ साथ ये देख लो जो मेन पर्पस था, ये मेरा स्कूल है, RPS पब्लिक स्कूल। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो, हम दिल्ली के लिए चल चुके हैं। और कितनी भीड़ हो रखी है। और यहाँ पे रोड भी बन रहा है, फिर क्या बन रहा है, फ्लाईओवर बन रहा है। तो दोस्तों, ऐसे मेरी मम्मी जी, ठीक है। तो फिर यहाँ पे अगर आपको आवाज़ नहीं सुनाई दे रही हो, कोई बात नहीं, एम्बुलेंस आ रही है। अब चली गई मम्मी। हाँ, तो फिर अबे ना हम CNG भरवा रहे हैं अपनी टैक्सी में, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद हम चलेंगे डॉक्टर की। ऐसा बहुत तगड़ा सीन हुआ है, वो ना आपको बाद में बताऊंगा जब एकदम सारा हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो, ये है दिल्ली। इतनी ऐसे यहाँ पे गाड़ियाँ थी और यहाँ पे पूरा रेड दिख रहा होगा क्योंकि जाम भी बहुत था। और यहाँ पे इनकी लाइट्स देखिए कितनी सुंदर है। तो दोस्तों, जैसा कि अब आप यहाँ पे देख सकते हो, हम यहाँ डॉक्टर के पास आ गए। हम ये डॉक्टर का घर ही था, तो फिर हम वहाँ पे करवा रहे थे क्योंकि हमने अपॉइंटमेंट ली थी। लेकिन आप जानते हो दिल्ली का जाम, तो फिर हमने अपॉइंटमेंट ली थी, तो फिर वो नहीं हो पाई वहाँ पे क्योंकि हमें लेट हो गया था वहाँ पे पहुँचने में, है ना। तो फिर हमने इनसे रिक्वेस्ट करी और फिर हम इनके घर पर आ गए इसे दिखाने, ठीक है। और फिर ये सर गंगाराम हॉस्पिटल में काम करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ना सोनिया गांधी भी ऐसे अपने कुछ भी ऐसे होता है ना उन्हें, तो फिर अपना ट्रीटमेंट करवाने उनके इसी हॉस्पिटल में आती है। तो दोस्तों, एकदम आप देख लो, रात हो गई है। हम ऐसे बसंत ढाबा में आ चुके हैं। सबसे पहले तो हमारे नॉर्मल रिचुअल, जैसे हम प्लेट साफ कर लेते हैं। हमको भरोसा नहीं है कि साफ करके देते हैं, नहीं है बाबा। तो दोस्तों, ये रहे हमारे पनीर बटर मसाला, ये रहा हमारा दाल तड़का, ये रही रोटी और ये रहा बूंदी का रायता। अब मैं ऐसे खाते हुए नहीं दिखा रहा, मेरे को भूख लग रही है, बाद में दिखा दूंगा। क्या दिखाऊं बाद में, चलो कर दूंगा आपके लिए। तो एकदम बढ़िया है जो इसका पनीर बटर मसाला, बहुत बढ़िया। मैं खा लेता हूँ, बाद में दिखा दूंगा, नहीं दिखा रहा मैं। तो दोस्तों, हमने ना खाना खा लिया है और चलने का तो बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, इतना भर के खा लिया मैंने, मज़ा सा आ गया है। तो चलो हम जल्दी से घर चलते। खांसी आ गई, ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा। चलो जल्दी से।
तो दोस्तों ऐसा फिर हम भिवाड़ी आ चुके हैं। फिर ना हम पापा के ऑफिस गए क्योंकि वहीं पे गाड़ी थी, पापा ने हमें ज्वाइन करा था, तो इसलिए अभी गार्ड गेट खोल रहे, होम गार्ड। तो फिर उसके बाद अभी पापा गाड़ी लेके फिर हम घर जाएंगे। तो दोस्तों जैसा आप देख ही सकते हो कि गेट खुल गया है और मेरे पापा जी आ चुके हैं गाड़ी लेकर। गाड़ी ऑफिस में थी। तो दोस्तों ऐसे ना ये दवाई की दुकान है, ठीक है। और आज हम गए थे ना दिल्ली, तो फिर ऐसे जो डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करी थी, तो फिर अब हम वो यहाँ पे ले रहे हैं क्योंकि ना वहाँ पे एक तो जाम भी था और फिर ज़्यादा अच्छे से मिल भी नहीं रही थी, तो इसलिए हम यहीं पे ले रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम घर पहुँच चुके हैं, ठीक है। तो फिर अभी मैं ना एकदम नींद में धुत हो चुका हूँ। अब जल्दी से सो जाते हैं। आशा करता हूँ आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। जय श्री राम।